अस्सलाम वालेकुम। हम आपके लिए लाए हैं जनाब टोयोटा अल्टिस 1.6 2021 मॉडल। जिस भाई को चाहिए वो हमारे नंबर पे आ जाएं, डिस्क्रिप्शन में नंबर भी लिखा हुआ है और हमारे से कांटेक्ट करें। गाड़ी की कंडीशन ये है कि गाड़ी बम्पर इसको से ओपन करें लेकर अंदर से। बम्पर तक जेन्युइन है और फर्स्ट ओनर गाड़ी है। ठीक है, इसकी माइलेज की बात करें तो ये 40,000 चली हुई है चला और कितना है बहुत फिर? ही आउटलुक देखें, अंदर से देखें, इसकी पूरी आउटलुक देखें, बहुत ही खूबसूरत गाड़ी है। इस बाइक को चाहिए वो राब्ते में।